नमस्कार दोस्तों, गुरु नानक केयर्स में सबका बहुत स्वागत है। दोस्तों, बच्चों में दमे की शिकायत, अस्थमा इन चिल्ड्रन, लास्ट हमने इस टॉपिक पे डिस्कशन किया। क्या होता है, क्यों होता है, क्या सिम्टम्स रहते हैं, और बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉप की 3 कारगर होम्योपैथिक दवाओं का जिक्र किया। क्या उनकी इंडिकेशंस थी, क्या डोजेज रहती है। दोस्तों, एक सज्जन मित्र ने स्पेशल क्वेश्चन पुट किया। उनके साथ ऐसा हुआ होगा, बेटे को रात को सोते समय अचानक से खांसी छिड़ गई एंड ही सेज कि ही इज नॉट हैविंग अस्थमा एज सच, उन्हें दमा नहीं है बच्चे को, लेकिन ये सिम्टम्स जो आए, तो मैं ये आपके साथ डिस्कस करना चाहता हूँ ये केस, क्योंकि इट इज काइंड ऑफ ए जनरल प्रॉब्लम। अक्सर देखा गया है रात को सोते समय इन केस नींद में एकदम से उठ के बैठ जाए बच्चा, एकदम से खांसी छिड़ जाए, सडन अटैक ऑफ वायलेंट कफ जिसे हम बोलते हैं, जिस वजह से बच्चे को सांस लेने में दिक्कत आए, उठ के बैठ जाए, छाती पकड़ के जोर से खांसी करता रहे और इतनी जोर लगा के खांसी करे कि फेस उसका एकदम से नीला, चेहरा नीला पड़ जाए, पर्पल ब्लूइश कलर हो जाए चेहरे का, वेरी सिवियर कफ। ये जो केस उन्होंने क्वेश्चन पुट किया, ऐसा उनके साथ हुआ, उनके बेटे के साथ, और छाती से घरघराहट की आवाज आ रही है, विच शोज के म्यूकस जो है बलगम छाती में बहुत ज्यादा है, रैटलिंग कफ जिसे हम बोलते हैं, खांसी जब आती है छाती खड़कती है, रैटलिंग कफ रहती है और जोर लगा के खांसी कर रहा है बच्चा, लेकिन म्यूकस जो है बलगम बाहर नहीं आ रही, वो टाइट है, हार्ड है, अंदर है, निकाल नहीं पा रहा बच्चा उसको, और उस वजह से उसको सफोकेशन हो रही है, सांस लेने में दिक्कत रह रही है और वो सो नहीं पा रहा, सोना नहीं चाहता इनफैक्ट, क्योंकि सफोकेशन होती है उसको लेटने से। ये जो सिम्टम्स हैं दोस्तों, ये किसी बच्चे को, किसी को भी हो सकते हैं, और ये जो पर्टिकुलर सिम्टम्स बताए उन्होंने, ये इट गिव्स अ डायरेक्ट इंडिकेशन टू मिलर्स आस्थमा। जैसे हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था, एक टर्म यूज की थी मिलर्स आस्थमा, तो ये सिम्टम्स आर सिमिलर टू दैट ऑफ मिलर्स आस्थमा। जो हमने बात की, स्पाजम्स होते हैं गले के, जैसे मसल्स रहते हैं, एपिग्लॉटिस के मसल्स जो हैं वो मरोड़ खाते हैं, स्पाजम्स होते हैं उनमें, जिस वजह से एक ये खांसी छिड़ती है और जो ये वीजिंग की साउंड आती है, श्रिल, बहुत तीखी सी आवाज आती है बच्चे की खांसी में, टिपिकल सिम्टम ऑफ मिलर्स आस्थमा। दोस्तों, उनके लिए भी और हम सब के लिए जिनके साथ ऐसा कोई इंसिडेंट हुआ है, तो इट इज अ वार्निंग साइन, इसको अनदेखा मत कीजिए। इसकी मेडिसिन मैं आपको बताता हूँ, इमरजेंसी डोज हमेशा आपके पास होनी चाहिए इन केसेस में, और बच्चे को ये अस्थमा की बिगिनिंग साइंस है, वार्निंग साइन है, इमीडिएटली ट्रीटमेंट स्टार्ट कीजिएगा। इन केस ऐसा सडन अटैक और वायलेंट अटैक होता है किसी बच्चे को, तो इमरजेंसी डोज वो है इपिकैक। इपिकैक दोस्तों 30 पोटेंसी में इमीडिएटली 2 ड्रॉप्स टंग पे डाल दीजिए, ड्रॉप्स नहीं तो 5 ग्लोब्यूल्स बच्चे के टंग के नीचे, जस्ट बिलो द टंग, वहां हम रख सकते हैं, और इमीडिएट रिलीफ चाहिए तो इपिकैक पास में हमेशा होना चाहिए दोस्तों। 30 पोटेंसी में 2 ड्रॉप्स दीजिए। इन केस अगर बहुत ही सीवियर कफ रह रही है, वो स्टेबल नहीं हो पा रहा बच्चा, तो उसको उसके इपिकैक के बाद हम सेम्ब्यूकस नाइग्रा, जिसका हमने बात की लास्ट टाइम, सेम्ब्यूकस नाइग्रा 30 पोटेंसी में 2 ड्रॉप्स इमीडिएटली फॉलोड आफ्टर इपिकैक, ये हम दे दें और रिलीफ मिलेगा। इन केस और भी सीवियर अटैक रहता है, बच्चा कंट्रोल नहीं हो पा रहा और मिडनाइट का टाइम है, आधी रात का समय है, तो ये ऑल्टरनेटली देते रहिए जब तक उसको रिलीफ नहीं मिलता। देयर इज नो हार्म गिविंग दिस मेडिसिन, और उसको रिलीफ मिलेगा, वो स्टेबल होगा, इन्हीं 2 मेडिसिन से हो जाएगा। इपिकैक देके फिर सेम्ब्यूकस एंड देन अगेन इपिकैक, इफ रिक्वायर्ड देन सेम्ब्यूकस, और जैसे बच्चा स्टेबल हो जाएगा वहीं रोक दीजिए एंड ही विल हैव ए नाइस स्लीप। दोस्तों, ये इंडिकेशंस मिलर अस्थमा के रहते हैं, बहुत कॉमन इंडिकेशंस हैं बच्चों में, अक्सर जिन्हें खांसी रहती है, बलगम की शिकायत रहती है, दिस इज वेरी कॉमन सिम्टम जो उभर के सामने आता है। ऐसे इमरजेंसी मेडिसिन हम पास में रखनी बहुत ज़रूरी है दोस्तों। आई होप आपको कहीं ना कोई किसी ना किसी कोई ना बेनिफिट ज़रूर मिलेगा इस वीडियो का। नॉलेज इज प्रिवेंशन दोस्तों, ये जहाँ अस्थमा के केसेस हैं बच्चों में, दमा के केसेस रहते हैं या सीवियर कफिंग के केसेस रहते हैं, ये सिम्टम्स अगर मैच करते हैं, डू ट्राई दिस मेडिसिन टू गेट रिलीफ। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं दोस्तों, बात करेंगे कुछ और बहुत ही बेहतरीन होम्योपैथिक मेडिसिन की, स्पेशली दमा के केस, अस्थमा केसेस इन एडल्ट्स। बने रहिए मेरे साथ दोस्तों। टेक केयर ऑफ योर हेल्थ एंड गॉड ब्लेस।